हेलो फ्रेंड्स, कल बैंगलोर में जो आवाज आया उसका पर्दाफाश हो गया। चलिए वीडियो में अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहे होंगे जो कि लिया गया है ऑफिशियल अकाउंट ऑफ डिफेंस स्पोक पर्सन बेंगलुरु मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, जहाँ पर ये लिखा हुआ है कि ये जो आवाज़ थी वो आपको इंडियन एयरफोर्स के विमान से सुनाई दी थी, जहाँ पर वो लोग रूटीन फ्लाइट टेस्ट कर रहे थे। और ये जो आवाज़ आपको सुनाई दी थी उसका रीज़न ये था कि जब वो एयरक्राफ्ट को डिसलरेट कर रहे थे, यानी कि उसकी रफ्तार धीमी कर रहे थे सुपरसोनिक से सबसोनिक में, तब आपको ये जो साउंड है सुनाई दिया। और जब वो साउंड आपको सुनाई दिया तब तक वो जो एयरक्राफ्ट था वो 60 से लेकर 70 किलोमीटर दूर जा चुका था, यानी कि उसकी जो रफ्तार थी वो इतनी थी कि आपको सिर्फ उसकी आवाज़ सुनाई दी और जो एयरक्राफ्ट था वो बहुत दूर जा चुका था। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको ये जानकारी समझ आई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा और ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब करिएगा। और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।